हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। इस वीडियो में बात करेंगे यूपी पुलिस के तहत एसआई और एएसआई 1300 समथिंग कुछ पोस्ट है, आई थिंक सो। अगर मैं गलत हूँ तो प्लीज़ ठीक कीजिएगा। तो यहाँ पर जो भाई आपकी भर्ती है एसआई एएसआई अकाउंटेंट क्लर्क वगैरह की, पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक क्लर्क बोलते हैं, और लेखा जो अकाउंटेंट बोलते हैं, उनके लिए टाइपिंग टेस्ट का नोटिस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये नोटिस जो है, ये नोटिस देखिए क्या बोला गया है। इसमें क्या बोला गया है, उप उत्तर प्रदेश पुलिस में पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक और लेखा की सीधी भर्ती 2020 की विज्ञापति एडवर्टीजमेंट नंबर दिनांक 23/3/2021 को प्रख्यापित की गई है। यह भर्ती उत्तर प्रदेश पुलिस लेखा गोपनीय सहायक संवर्ग नियमावली 2015 यथा संशोधित 2020 के अधीन संपन्न की जा रही है। 23 तारीख का नोटिस है। यहाँ पे देख लीजिए, उप पुलिस निरीक्षक गोपनीय के लिए क्या है, 25 शब्द आपके प्रति मिनट हिंदी से और 30 शब्द प्रति मिनट इंग्लिश से इंस्क्रिप्टेड कीबोर्ड का यूज़ करना होगा आपको। उसके बाद न्यूनतम 80 वर्ड पर मिनट की गति से हिंदी आशुलिपि श्रुतलेख उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा अवधारित शुद्धता के आधार पर अभ्यर्थियों को सफल किया जाएगा। उसके बाद है ये लिपिक वालों का, देख लो क्लर्क वालों का, 25 वर्ड पर मिनट हिंदी, 30 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश, इंस्क्रिप्ट बोर्ड का यूज़ करना है। और बाकी आपका कम से कम उप निरीक्षक लेखा के लिए देख लो, कम से कम 15 वर्ड पर मिनट की हिंदी इंस्क्रिप्टेड कीबोर्ड का प्रयोग करते हुए यूनिकोड आधारित विभाग द्वारा यथाविहित किया जाए। ठीक। उसके बाद आप यहाँ पे देख लो कि भाई टंकन के लिए कुल शब्द 515 मिनट मिलेंगी, 85% करेक्शन होनी चाहिए, गति 30 वर्ड पर मिनट, हिंदी में 25, इसमें भी 15 मिनट, 400 वर्ड मिलेंगे, हिंदी के 85% आपकी करेक्शन होनी चाहिए, 10 मिनट का टाइम भी इंटरवल भी मिलेगा, और 400 शब्दों का डिक्टेशन दिया गया है, या पढ़ लीजिएगा प्लीज़। और उसके बाद ये उपनिरीक्षक वालों के लिए है, सेम चीज़ रहेगी। यहाँ पे 10 मिनट्स का आपका इंटरवल होगा। और भाई लेखा वालों के लिए, अकाउंट के लिए हिंदी टंकन और 15 शब्द प्रति मिनट, 15 मिनट मिलेंगे, 250 वर्ड मिलेंगे, 85% आपका शुद्धता होनी चाहिए। और आंकलन आंकलन मतलब इवैल्यूएशन इस तरह से किया जाएगा। शुद्ध शब्दों की आपकी कितनी संख्या है, मान लो आपके 400 शब्द हैं, आपने उसमें से 300 शब्द सही किए, गुना 100 बटे गद्यांश के कुल शब्द 400। अब देखो, 4×7=28, 2×4=20, ये तो 75% बैठी नहीं, 300 से ज़्यादा लेके आने पड़ेंगे। हम यहाँ पे 350 करते हैं, आपके 350 शब्द सही हैं, और 400 में से ओवरऑल परसेंटेज निकालनी है। 4×8=32 और 32 और 4, तो ये ज़्यादा हो गए। तो आपको 350 से तो थोड़े कम और 300 से बहुत ज़्यादा लेके आने हैं। टंकन गति अभ्यर्थियों द्वारा टंकित कुल शब्द और प्रयुक्त समय जो दिया जाएगा। ये नोटिस है भाई, देख लीजिए। 23 तारीख को मार्च का अभी टाइम है आपके पास, मार्च में कराई जाएगी, 23/3/2021 को। ऑल ऑफ यू गाइज प्लीज़ लाइक द वीडियो। एंड मैंने आपकी कट ऑफ के रिगार्डिंग भी बनाई थी, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला, एंड थैंक यू सो मच, थैंक यू फॉर एवरीथिंग, थैंक यू।